दोस्तों, क्या आप जानते हो दुनिया में एक ऐसा बर्ड भी है जो जहरीला होता है। इस खतरनाक पक्षी का नाम है हुडिड पिटोहुई। ये देखने में बिल्कुल नॉर्मल सा लगता है, लेकिन इसकी स्किन, फेदर्स और मीट में इतना जहर होता है कि अगर इंसान इसे हाथ लगाए या खा ले तो सीरियस पॉइजनिंग हो सकती है। इस बर्ड के शरीर में पाया जाता है बैट्राकोटॉक्सिन, वही जहर जो दुनिया के सबसे डेडली पॉइजन डार्ट फ्रॉग्स में होता है। सबसे शॉकिंग बात, ये पक्षी खुद जहर नहीं बनाता, बल्कि इसे मिलता है अपने खाने से, एक खास पॉइजनस बीटल खाकर। इसलिए हुडिड पिटोहुई को दुनिया के सबसे डेंजरस बर्ड्स में गिना जाता है। सो नेक्स्ट टाइम ऐसे ही और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।